बेगस मॉल का। यस वही हो ना RMS ब्लॉग। या हमने आपको फॉलो कर रखा है। थैंक्स। सच में आपने फॉलो कर रखा है? ओह यार, अरे कितनी औसम है। रियली आपने तो कर रखा है, वाओ। इतनी खुशी। तो मैं आपको एक काम कर सकता हूँ, बस आपको साउंड सुना सकता हूँ। क्या बात कर रहे हैं? ओह यार, राइड किसी और टाइम देंगे फिर कभी, ठीक है? चलो भाई। आप तो डर गई।